आजकल की जो महिलाएं हैं उनकी सबसे बड़ी समस्या क्या है? उनका पति। पागल, ऐसा कुछ नहीं। सेकंड समस्या बड़ी, पहली समस्या नहीं, दूसरी समस्या क्या है? समझ नहीं आ रहा है आज सब्जी क्या बनाऊं। हाँ, ये बात तो आजकल महिलाएं इस बात से परेशान है। और हर महिला का कॉमन डायलॉग क्या है? मैं ही हूँ जो इस घर में टिक गई हूँ। नहीं